तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ स्टेट पावर होल्डिंग कंपनी लिमिटेड की तरफ से यहाँ पर डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका रीज़न वैसे कुछ रीज़न का यहाँ पर रिज़ल्ट आ गया है। तो हम यहाँ पर देखने वाले हैं कौन कौन से रीज़न का रिज़ल्ट आया हुआ है। तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर इसका ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर CSCB छत्तीसगढ़ स्टेट पावर होल्डिंग कंपनी लिमिटेड का ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल डाउन करके देखते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर के यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट नंबर नोटिस यहाँ पर सब चीज़ दिया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लिस्ट ऑफ शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट फॉर द टाइपिंग टेस्ट फॉर द टू द पोस्ट ऑफ डाटा एंट्री ऑपरेटर। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो है छत्तीसगढ़ स्टेट पावर ट्रांसमिशन कंपनी लिमिटेड इसके अंतर्गत यहाँ पर कौन कौन सी रीजन जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं अंबिकापुर रीजन, जगदलपुर रीजन और रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग, रायगढ़ ये 3 डिवीज़न में बटा हुआ है। जिसका यहाँ पर रिज़ल्ट यहाँ पर सिलेक्शन लिस्ट यहाँ पर जो कैंडिडेट का है शॉर्ट लिस्ट वो आ गया है और जिनका टाइपिंग टेस्ट के लिए वो अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दे। तो यहाँ पर हम एक को ओपन करके देख लेते हैं। एक को जैसे कि रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग, रायगढ़ का यहाँ पर हम ओपन करके देख लेते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा जहाँ से आप डायरेक्ट इस के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप सिलेक्शन लिस्ट को चेक कर सकते हैं। थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, इसको ओपन होने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है। इसमें देख सकते हैं यहाँ पर ये अंबिकापुर रीजन का है। यहाँ पर छत्तीसगढ़ स्टेट यहाँ पर अंबिकापुर रीजन का है। इसको देख सकते हैं यहाँ पर अंबिकापुर रीजन का जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो मेरिट लिस्ट है वो यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर रैंक 1, 2, 3 यहाँ पर दिया हुआ है। ऐसे ही आप यहाँ पर अदर रीजन का भी आप डाउनलोड करके यहाँ पर चेक कर सकते हैं और जल्दी ही आपका टाइपिंग टेस्ट का डेट आ जाएगा। तो आप टाइपिंग टेस्ट का प्रिपरेशन करते रहें। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ ऑफिशियल वेबसाइट, जहाँ से आप अपना रीजन वाइज लिस्ट निकाल कर आप चेक कर सकते हैं। धन्यवाद।